आलेगा ट्यूबलर दीजिए कटिंग कर दीजिएगा। फाइनली डेंटिंग का जॉब हो गया, आप देख सकते हैं।
ये हमने लेफ्ट का फेंडर पैनल ब्रांड न्यू डाला। ठीक है, आप देख सकते हो। अब नेक्स्ट पेंटिंग का जॉब शुरू होगा, तो पेंटिंग भी हम दिखाएंगे आपको, और पेंटिंग के बाद फाइनल पॉलिश के बाद भी आपको वीडियो डालता हूँ। आप कंटिन्यू देखते रहिए। और देख सकते हैं पीछे का बम्पर भी फिट हो गया, इसको भी पेंट करेंगे। पेंटिंग जॉब इज ओवर। नाउ विल स्टार्ट पेंटिंग जॉब। आप मेरा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए, आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन इस गाड़ी की मिलेगी। फ्रेंड्स, फाइनली पेंट हो चुकी है। इंजन बिल्कुल तैयार है। पीछे का बम्पर भी पेंट हो चुका है।